इम्पेरियल आईटी जमशेदपुर में आपका स्वागत है। ये है ड्यूल स्टार्टर, डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर। इसकी कैपेसिटी है 20 एम्पियर। कैपेसिटी है 20 एम्पियर। ये 3 फेज है, 415 वोल्ट का है। ये इसका कनेक्शन करके 3 फेज मोटर को चलाते हैं। इसमें कभी कभी क्या होता है कि खराबी आ जाता है, चलता नहीं है, स्टार्ट नहीं होता है। तो इसका मेन रीजन ये है कि इसको हम खोलते हैं, जो इसको खोलते हैं, इसको खोल के अंदर में कांटेक्ट रहता है। कांटेक्ट, उस कांटेक्ट में क्या होता है, कभी कभी कालापन आ जाता है। बार बार उसको कांटेक्ट देते देते उसमें काला हो जाता है। उसको क्लीन कर देने से ये फिर से स्टार्ट होना चालू हो जाता है।